आज का जो पीसी बिल्ड होने वाला है इंटेल का प्रोसेसर है, जिसमें i7 प्रोसेसर है, 14700 के ओवरक्लॉक प्रोसेसर है। इसके अंदर 14700 के मदरबोर्ड जो Z790 Asus का P वाईफाई मदरबोर्ड है। इसके अंदर ग्राफिक्स कार्ड की जो हम बात करते हैं 12 GB 4070 सुपर ग्राफिक्स कार्ड है इसके अंदर। हाँ, और रैम की जो बात करते हैं 16 GB 5200 मेगाहर्ट्ज़ रैम है इसकी कॉर्सर वेंजेंस की। और SSD जो हम बात करते हैं Gen 4 के S70 SSD लगे हुए हैं इसके अंदर। पावर सप्लाई 850 गोल्ड गीगाबाइट की तरफ से आने वाला है। और लिक्विड कूलर की जो हम बात करते हैं H100 कॉर्सर की कूलर है ये, डबल पंखे में और ये RGB के साथ में, और साथ में ये 4 पंखे वाला कैबिनेट है एंटेस्पोर्ट की तरफ से आने वाला। और इसका जो मात्र प्राइस होने वाला है 1,20,000 रुपये प्राइस होने वाला है, और GST पेड प्राइस है। यदि इस टाइप का पीसी आपको चाहिए तो भैया जी पीसी वाले पाइए, और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए।